और ये चाबी को हमने क्रैंक कर दिया है और ये चाबी क्रैंक नहीं हो रही है, ठीक है। तो गाड़ी जो स्टार्ट नहीं हो रही है, ये चेक लाइट भी आ रही है। तो साथ हमने इसको फ्यूज़ बैग खोल लिया है। तो इधर हम चेक करेंगे, एन की तार होगी, ठीक है। जो चेक लाइट की लाइट भी बनी हुई है और इसके ऊपर एन लिखा होगा। तो ये एन लिखा हुआ है, तो इसका फ्यूज़ लगा हुआ है, फ्यूज़ नहीं है, कटआउट है। तो ये कटआउट को हम हिलाएंगे तो ये नहीं निकलेगा, तो हम इसको खींचेंगे अच्छी तरह तो निकलेगा। और इसके बाद हम इसको डायरेक्ट तारें लगाएंगे, ठीक है। 2 तारें आपस में लगाकर और हम इसको लगाकर तो जाके क्रैंक करेंगे। तो चलिए देखते हैं स्टार्ट होती है कि नहीं। तो इधर हमने इसको क्रैंक किया है, ठीक है, और ये स्टार्ट हो रही है पर चेक लाइट आ रही है। तो इसका हम आपको फिर